এক দেশ এক নির্বাচন হলে যেমন সাধারণ মানুষের লাভ হবে তেমনি অর্থ সময়ের সাশ্রয় হবে বললেন সাংসদ বিপ্লব কুমার দেব আজ আগরতলা রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবনে অল ত্রিপুরা আশা ফেসিলিটেটর্স ও আশা কর্মী অ্যাসোসিয়েশন এবং অল ত্রিপুরা অঙ্গনবাড়ি কর্মী ও সহায়ক অ্যাসোসিয়েশনের উদ্যোগে এক দেশ এক নির্বাচন বিষয়ক কনভেনশনের সূচনা করে তিনি একথা বলেন আশা ও অঙ্গনবাড়ি কর্মীদের নিরাশ না হওয়ার আহ্বান জানিয়েছেন তিনি এই কনভেনশনে মজদুর মনিটরিং সেলের সভাপতি বিপ্লব কর সহ সংগঠনের নেতৃত্ব উপস্থিত ছিলেন इसलिए है, जब होता है तो बहुत समय भी लगता है और साथ साथ बड़े मात्रा में पैसा अलग अलग खर्चा होता है और ये वन नेशन वन इलेक्शन पहली बार है ऐसा कुछ नहीं है देश स्वाधीन होने के बाद असेंबली और लोकसभा दोनों एक साथ ही होता था कांग्रेस के पाप के कारण से जो चुना हुआ सरकार को 356 लगा के तोड़ना ये कांग्रेस ने शुरू किया था और बहुत सारी सरकार ऐसा उन्होंने तोड़ा है जिसके कारण से असमय में इलेक्शन होने लगा और बाद में धीरे धीरे वो रूटीन ही गायब हो गया अभी तीन चार स्टेट छोड़ के बाकी सभी स्टेट के अलग अलग समय में इलेक्शन होता है इसलिए इस बिल को हमको लाना जरूरी हुआ हमने नया कुछ नहीं कर रहे जो शुरू हुआ था उसको ही लागू कर रहे हैं क्योंकि इससे देश का लाभ होगा समय बचेगा हम ज्यादा काम कर पाएंगे डेवलपमेंट होगा और इससे देश के जनताओं को